हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू अनदर ब्लॉग ऑन माय यूट्यूब चैनल। तो आज हम बना रहे हैं नाइट ब्लॉग। तो आज देखते हैं क्या क्या देखने को मिलता है। बस डेली ऑब्जर्वेशन। धूल बहुत ज़्यादा है। भाई साहब, इधर 4 लाइन बनने वाला है, उसका तैयारी चल रहा है। ओ भाई साहब, अभी तक कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ नहीं मिला डेली ब्लॉग के लिए। चलो देखते हैं, हो सकता कुछ मिल जाए। ओ भाई साहब, मतलब कहाँ ही हुआ ये, यहाँ ही सीन था ये। रात में ये मंदिर बड़ा तगड़ा लग रहा है। ओ साइकिल, मतलब क्या ही सस्ता नशा करके रखा हुआ था। बस थोड़ा थोड़ा सपोर्ट करते रहो, बस ज़्यादा नहीं। इस वीडियो पे सिर्फ 200 व्यू का एम रखते हैं। और जल्दी जल्दी सब चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो अगर अच्छा लगे तो, और शेयर तो ज़रूर करो। अगर 1 मंथ में 100 सब्सक्राइबर हो जाएगा तो फिर अच्छा सा एक वीडियो प्लान किया। भाई कर दोगे ना इस मंथ के एंड तक 100 सब्सक्राइबर? कर दो भाई, कर दो। मतलब क्या ही हो रहा है, कौन से यार।
अभी तक कुछ नहीं ढंग का मिला थंबनेल के लिए। चलो आगे देखते हैं, हो सकता है कुछ मिल जाए, नहीं तो सिर्फ टाइटल नाइट ब्लॉग का रहेगा। क्या ही ये फ्लाई ओवर हो गया भाई, थोड़ा सा भी ग्रिप नहीं बचा है। भाई लगता है लकी ख़राब है, कोई अच्छा सीन नहीं मिला। अरे भाई ये सामने क्या हुआ ट्रक के साथ? ओ भाई साहब, चलो फ्रेंड तो चलते हैं। होगा तो संडे को एक अच्छा राइड का फोटो वीडियो आएगा।